हेलो गाइस, आज की इस वीडियो में आपका स्वागत है। देखिए गाइस, आज की इस वीडियो में हमारे पास एक होम थिएटर आया है और इस होम थिएटर में प्रॉब्लम ये है कि इसका जो बेस है वो तो बिल्कुल ओके आ रहा है। देखिए बिल्कुल ओके आ रहा है, लेकिन जो साउंड है स्पीकर वाला वो नहीं आ रहा है। तो चलिए मैं एक बार आपको चेक करा देता हूँ क्या प्रॉब्लम है इसमें। देखिए ये हमारा एक स्पीकर है। हम जैसे ही इसमें स्पीकर लगाते हैं, देखिए इस तरह की साउंड आ रही है इसमें। हम इसमें स्पीकर लगाएंगे, इस तरह की साउंड आ रही है। दो तो हमारी बिल्कुल ओके चल रही है, ये वाली ओके चल रही है, लेकिन इसमें इस तरह की साउंड आ रही है। तो आज की इस वीडियो में हम इसी होम थिएटर को रिपेयर करेंगे और आपको बताएंगे कि ये कैसे रिपेयर होता है। तो चलिए इसको खोल लेता हूँ मैं, आपको भी इसको खोल लेना है। देखिए मैंने खोल रखा है इसके पैच। तो चलिए मैं आपको बताता हूँ कैसे होता है। देखिए गाइस, इसको मैंने खोल लिया है। इसमें 3 आईसी लगी हुई है 2030, जिसका नंबर की 2030 होता है। देखिए ये एक आईसी लगी है जो कि हमारे बेस के लिए है, जो बेस चलती है, और एक स्पीकर, 2 स्पीकर इसमें लगे हुए हैं, उसके लिए एक आईसी लगी है, और 2 के लिए एक आईसी लगी है। हमें क्या करना है, इन तीनों आईसी में से हमारी बेस वाली तो ओके हैं, इन दोनों आईसी में से एक आईसी हमारी ख़राब है कोई, वो हमें चेक करना है कि कौन सी ख़राब है, फिर हम उसको चेंज करेंगे। तो कैसे चेक करना है ये मैं आपको बताता हूँ कैसे चेक होती है आईसी। देखिए हमें कोई स्पीकर ले लेना है ऐसा जिसकी पिन नहीं हो, ऐसी वायर हो, और ऐसा स्पीकर लेना है। और चलिए अब बताता हूँ कैसे चेक करना है। जो हमारी 2 वायर है स्पीकर की, एक वायर हमें ग्राउंड पर लगा लेनी है इसकी। देखिए ग्राउंड कैसे पता करनी है ये मैं आपको बताता हूँ। देखिए जो हमारी ट्रांसफार्मर की 3 वायर आ रही है, जो हमारी बीच वाली वायर है, जहाँ पर हमारी बीच वाली वायर लगी हुई होगी वही हमारी ग्राउंड होगी। तो हमें बीच वाली वायर पर एक वायर लगा लेनी है। देखिए गाइस, एक वायर हमने इसकी ये ग्राउंड पे लगा दिया है, और जो दूसरी वायर है इससे हम आईसी चेक करेंगे। देखिए कैसे करना है। जो हमारी ये आईसी है इसकी ये वाली इधर वाली, देखिए बताता हूँ मैं आपको। जो हमारी में लास्ट में 2 पिन है, एक इधर एक इधर, हमें इधर वाली पिन पर चेक करना है। एक इधर है, इस पर नहीं करना है, इधर वाली पे करना है, और इस आईसी में भी इधर वाली पे करना है। देखिए कैसे करना है। एक वायर हमारी बच गई, एक वायर हमें इधर लगाना है इस वाली आईसी पे। देखिए लगा लेते हैं पहले। एक वायर हमने इधर लगा ली। अब हमें अपने हाथ से ऐसे लगा के देखना है और इसमें साउंड आएगा। देखिए साउंड आ रहा है इसमें। देखिए जैसे हम इसमें हाथ लगाते हैं साउंड आ रहा है, ठीक है, मतलब ये आईसी हमारी बिल्कुल ओके है। अब हमें दूसरे वाली आईसी पे चेक करना है। इसी तरह यहाँ पे हमने लगाया था, इस पर भी इसी पे लगाना है। देखिएगा जो हमारी आईसी ख़राब है वो ये वाली आईसी ख़राब है। देखिए इस पे ये साउंड नहीं आ रहा है, और जैसे ही हम इस पे लगाएंगे देखिए ये वाली साउंड आ रही है, यानी हमारी ये वाली आईसी ख़राब है। हमें ये वाली आईसी इसकी चेंज करनी है। तो चलिए इस आईसी को हम चेंज करते हैं, फिर देखते हैं चला के चलता है कि नहीं चलता है। तो देखिए गाइस, मैंने इसका आईसी का जो ये वाली आईसी है इसका सोल्डर निकाल लिया है। अब हम इसको आराम से निकाल लेंगे, इसका ये पैच खोल के ये आईसी आराम से निकल जाएगी। ये देखिए ये आईसी निकल गई है इसमें। ये देखिए ये आईसी है, इसका नंबर 2030 नंबर होता है इसका। ये देखिए 2030 है। तो इसकी जगह हम नई वाली आईसी लगाएंगे। ये देखिए ये हमारे पास एक नई वाली आईसी 2030 ये निकाल हटा दी हमने, और ये वाली इसमें लगाएंगे। तो चलिए इसको लगा लेते हैं पहले। ये देखिएगा जैसे हमने निकाली थी ऐसे ही हमने इसमें लगा दिया है ये आईसी। अब इसको सोल्डिंग कर लेते हैं, फिर देखते हैं चला के कि चलती है कि नहीं चलती है। तो चलिए फटाफट मैं इसमें सोल्डिंग कर देता हूँ।
देखिए ये कंप्लीट हो गई है, ये आईसी मैंने इसमें लगा दिया। तो चलिए अब करते हैं इसकी टेस्टिंग, देखते हैं कि ये चलता है कि नहीं चलता है। देखिए ये है हमारा स्पीकर, और चलिए इसको ऑन कर देते हैं। ये मैंने ऑन कर दिया, ठीक है। अब इसमें स्पीकर लगा के देखते हैं कि हमारी जो प्रॉब्लम आ रही थी स्पीकर की वो अभी भी आ रही है कि नहीं आ रही है। तो देखिए गाइस अब हमारी ये प्रॉब्लम नहीं आ रही है। देखिए मैं इसमें चारों में लगा रहा हूँ, कोई प्रॉब्लम नहीं आ रही है। तो चलिए इसको एक बार टेस्ट कर लेते हैं। ये मैंने स्पीकर इसमें लगा दिया है और इसको ऑफ़ करते हैं और फिर ऑन करते हैं। देखिए साउंड आता है कि नहीं आता है। ब्लूटूथ मोड। देखिए गाइस हमारा साउंड बिल्कुल ओके आ रहा है। इसमें चेक कर लेते हैं वाइट वाले में, इसमें आ रहा है कि नहीं आ रहा है। ब्लूटूथ मोड। तो देखिए गाइस इसमें भी हमारा बिल्कुल ओके चल रहा है। तो ठीक है गाइस, ये बिल्कुल कंप्लीट हो चुका है। अगर आपको ये प्रॉब्लम आती है कि हमारा साउंड बिल्कुल कहीं ये ख़राब हो जा रहा है, साउंड में प्रॉब्लम आ रही है, तो ऐसे रिपेयर करना है। अगर हमारा साउंड भी कुछ भी नहीं आता है, अभी तो हमारा थोड़ा बहुत आ रहा था, अगर कुछ भी नहीं आता है तब भी ऐसे ही रिपेयर करना है। ये ऐसे ही इसकी आईसी चेक करनी है, ऐसे ही रिपेयर करना है। तो ये कंप्लीट हो चुका है। इसको मैं बंद कर देता हूँ, इसको मैं बंद कर लूँगा, ठीक है। ठीक है गाइज़, ये कंप्लीट हो चुका है। अगर आपको ये वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक करें और हमारे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें।